हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं भी स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ। आज मैं बात करने वाली हूँ कफ सिरप के बारे में, जिसका नाम है कफ वेदा। आज मैं बताऊंगी कफ सिरप का इस्तेमाल कब कर सकते हैं, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, इस सिरप में कंपोजिशन क्या क्या होता है, इस सिरप को कितना डोज में लेना चाहिए, इसकी प्राइस क्या है। ये सारी बातें आज मैं वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ, तो वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। यह एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है जिसका मुख्य रूप से उपयोग खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। इस सिरप के कंपोजिशन की बात करें तो यह सिरप पूरा 5 हर्बल प्रोडक्ट से मिलकर बना होता है। ये प्रोडक्ट्स हमारी बॉडी में क्या हेल्प करते हैं, आइए जानते हैं इसके बारे में। फर्स्ट है हनी, मतलब शहद। ये खांसी से तुरंत राहत दिलाता है और गले को आराम पहुंचाता है। सेकेंड है तुलसी। ये इफेक्टिव एक्सपेक्टोरेंट है, इसे खांसी नाशक भी कहा जाता है। थर्ड है मुलेठी। ये गले की खराश को मिटाने में हेल्प करता है। फोर्थ है जिंजर, मतलब अदरक। ये खांसी से आराम दिलाता है। फिफ्थ है वसाका। ये गले से बलगम को हटाने में हेल्प करता है और ब्रोंकाइटिस को ठीक करता है। इस सिरप का उपयोग चिल्ड्रन एंड एडल्ट दोनों कर सकते हैं। डोसेज की बात करें तो चिल्ड्रन को 1 चम्मच दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं और एडल्ट की बात करें तो 2 चम्मच दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। अब इसकी साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होता। ये 100% सेफ होता है क्योंकि ये पूरा हर्बल प्रोडक्ट से मिलकर बना होता है। कफ वेदा कप सिरप की क्वांटिटी 100 ml है और इसकी प्राइस 110 रुपीज़ है। यह सिरप आपको कोई भी मेडिकल शॉप में मिल जाएगा। इस सिरप को आप डॉक्टर के परामर्श के बाद ही यूज़ करें, अपने अकॉर्डिंग न लें। आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।